नमस्कार। सर्दी के मौसम में प्राय जुकाम होने से बार बार खांसी होती रहती है, जो रात में बहुत तकलीफ देती है। ऐसे में खांसी के लिए 4-5 अमरूद के पत्ते और थोड़ी सी अदरक, एक टुकड़ा दालचीनी, थोड़ी सी हल्दी और गुड़ मिला करके 2 कप पानी में उबाल लिया जाए। और जब पानी आधा रह जाए, 1 कप पानी रह जाए, तो उसको छान के पी लो। कैसी भी खांसी हो, पहली बार लेते ही आराम मिलने लग जाएगा, नहीं तो इसे 2-3 बार लें, खांसी खत्म होने वाली होती है। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, मस्त रहें। थैंक यू।